दोस्तों जब आप नया फोन लेकर आते हो तो उस वक्त आपके फोन का साउंड काफी ज्यादा होता है, लेकिन जैसे जैसे आपका फोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे आपके फोन का जो स्पीकर का साउंड है वो दब जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? दोस्तों जैसे जैसे हमारा फोन पुराने होते जाता है वैसे वैसे इसके अंदर डस्ट चला जाता है या फिर पसीना चला जाता है। पसीना के बाद अगर डस्ट जाता है तो वो जम जाता है, जिसके बाद हमारे फोन का जो साउंड है वो कम हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद आपके फोन का जो साउंड है वो 500 गुना तक तेज हो जाएगा। जी हां, 500 गुना तेज हो जाएगा। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आपको फोन को खोलने की जरूरत नहीं है। बस मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूं बस उस ट्रिक को आप फॉलो करो, उसके बाद आपका फोन बिल्कुल नए के जैसा साउंड करने लगेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट सेक्शन में नाइस, ऑसम या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो। तो पहला जो सेटिंग आपको करना है, पहला आपको अपने फोन का डस्ट जो है वो साफ करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने फोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लो। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है स्पीकर क्लीनर। ठीक है, स्पीकर क्लीनर आप देख लो स्पेलिंग, और इसे आपको लिखकर और सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों यहां पर सबसे ऊपर में ये वेबसाइट खुल जाएगा। बस आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पर आ जाना है और वेबसाइट पर आने के बाद ये जो आप बटन देख रहे हो, जैसे इस पर आप क्लिक करोगे आपके फोन के स्पीकर से ऐसे ऐसे फ्रीक्वेंसी निकलेगा, जिसके बाद आपके फोन के स्पीकर में जो भी डस्ट, पसीना, पानी जो भी जम गया है वो सब बाहर निकल जाएगा। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद अपने फोन का जो साउंड है बिल्कुल तेज कर दो। आपके फोन से जो है वो अलग अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी निकलेगा, जो कि आप सुन पा रहे हो कि मेरे फोन से फ्रीक्वेंसी निकल रहा है दोस्तों। तो इसे आप जो है वो कम से कम 3 से 4 मिनट करो। 3 से 4 मिनट के बाद आपके फोन के स्पीकर में जितना भी डस्ट है वो सब बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद यहां पर आपको एक ट्रिक और लगाना होगा, जिसके बाद आपका जो फोन का साउंड है वो नया से भी अधिक हो जाएगा। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने फोन में एक सीक्रेट एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जो कि मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, इस एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना। जैसे अपने फोन में इंस्टॉल कर इसे ओपन करोगे, यहां पर आपको एक सेटिंग का आइकन दिखेगा। इस सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक कर और यहां पर सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है, मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पर आकर और इसे आपको 60% कर देना है। ठीक है, इसे आपको 60%, देखिए पहले से 70-80 पर रहेगा लेकिन आपको 60% कर देना है। 60% करने के बाद यहां पर सिंपल बैक आएंगे। बैक आने के बाद ये ऊपर में आप जो आप वॉल्यूम लेवल देख रहे हो, इसे आप जो जितना रखना चाहो उतना रख सकते हो। अगर आप इतना रखना चाहो तो इतना भी रख सकते हो, फुल करना चाहो तो फुल भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहां पर जो इसके नीचे आप लेवल देख रहे हो, इसे आपको बिल्कुल जरूरत के हिसाब से बढ़ाना होगा। नहीं तो अगर आप ज्यादा बढ़ा दोगे तो आपका जो स्पीकर फट कर बाहर आ जाएगा। समझ रहे हो, आपका स्पीकर फट जाएगा। जो भी अच्छा बहुत साउंड आ रहा था ना वो भी खराब आने लगेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फोन में किसी भी सॉन्ग को प्ले कर लेना है, गाना को बजा लेना है। गाना बजाने के बाद आप इसे जो है वो 20% से जो है वो बढ़ा कर देखो। अगर 20% पर अच्छा साउंड आ रहा है तो आप 20% पर ही छोड़ दो। अगर आपका 30% पर अच्छा साउंड आ रहा है तो 30% कर दो। अगर आपका जो है वो 50% आ रहा है तो 50% कर दो। ठीक है, इससे ज्यादा मत करो। ठीक है, अगर आपका जो है वो 40% पर आ रहा है तो 40% कर दो। अगर आप जो है वो देख लेना है कि आपका जो फोन का साउंड क्वालिटी है वो कितना % पर अच्छा हो रहा है। अगर उतना पे अच्छा हो जा रहा है तो ठीक है, अगर ज्यादा कर दोगे तो आपका स्पीकर फट सकता है। इस वजह से मैं कह रहा हूं कि आप जो वो अपनी जरूरत के हिसाब से यहां पर बढ़ाना। उसके बाद आप जो वो अपने फोन में गाना बजाओ, मूवी देखो, जो भी करना है करो। आपका फोन का जो साउंड है बिल्कुल नया में जितना था उससे भी ज्यादा हो जाएगा। एक बार जरूर ट्राई करना, बहुत ही कमाल का ये ट्रिक है। ठीक है, उम्मीद करता हूं वीडियो काफी अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ।